Hello friends, Satish Tiwary here from Ethical Hacking Tuition Center Jaipur, and you are watching my YouTube channel slashrootdotin. So now I am going to publish 100 networking projects with reports and configuration. Okay, for now I am just going, this is my first part. So in this first part I will introduce you to maximum possible networking projects and the contents we are going to use, the software requirement, the hardware requirement, everything we are going to use in this software in that project. Okay, so now you can see this on linus2i.com, my blog. You can get a ccna or networking concept or networking related tutorials there, and slashrootdotin, my YouTube channel which you are watching now, Ethical Hacking Tuition Center Jaipur, my training center in Jaipur, where we provide Linux networking, CCNA, CCNA security, IP version 6, Ethical Hacking, Python, WordPress, cyber security, online and classroom training. Okay, now we also provide summer training and internship in Linux, CCNA, CCNA security, CCNP, Ethical Hacking, cyber security, CCNA, cyber ops, advanced Ethical Hacking, server security and network security. We also provide training with live projects. If you want summer training or internship with live project, we also provide that. Online and offline, both. Ethical Hacking Tuition Center Jaipur provides online and classroom training with live projects. Projects available only for computer science and related branches students. Okay. Now this is, so I am going to configure 100 networking projects. Now this is the part one in which I am going to introduce some projects. The first project is network deployment. So network deployment means, suppose you are going to deploy some network. So here in this project we are assuming that there are two companies who are getting merged. Two companies are jo aapas mein merge ho rahi hain, and now you are a network engineer, you have to deploy the network configuration for that company. Condition kya hai? Company A routers are working on RIP and company B routers are working on EIGRP. जो कंपनी ए है उसके जो राउटर्स हैं उन पर रिप कन्फिगर्ड है, जबकि कंपनी बी के अंदर जो राउटर्स उस पर ई आई जी आर पी कन्फिगर्ड है. नाउ व्हाट इज योर टास्क? नाउ यू हैव टू सेटअप रीडिस्ट्रीब्यूशन बिटवीन बोथ कंपनी राउटिंग प्रोटोकॉल सो दैट द कम्युनिकेशन बिटवीन देम बिकम पॉसिबल विदाउट चेंजिंग देयर ऑन राउटिंग प्रोटोकॉल्स. अब आपका काम शुरू होता है यहाँ से. आपका काम क्या है कि दोनों कंपनी डिफरेंट प्रोटोकॉल पर काम कर रहे हैं, बट जब मर्ज हो रहे हैं तो दोनों आपस में बात करने चाहिए, तो कैसे उनको कम्युनिकेट कराना है ये आपका काम है. यूजिंग रीडिस्ट्रीब्यूशन प्रोसेस हम लोग इस्तेमाल करेंगे. ठीक है, कंपनी इज़ यूजिंग DNS एंड मेल सर्वर्स. कंपनी के अंदर DNS और मेल सर्वर भी है, अपने अपना मेल सर्वर भी है. दोनों कंपनी का अपना अपना मेल सर्वर है जो DNS के साथ कनेक्टेड है. एक कंपनी DNS पे काम करती है, तो एक कंपनी के पास DNS रहेगा, दोनों कंपनी के पास मेल सर्वर रहेगा. ये भी कैसे कन्फिगर करेंगे शो करना होगा अपने प्रोजेक्ट में. अब रिपोर्ट के अंदर जो कंटेंट क्या क्या होगा, पहला जो कंटेंट होना चाहिए आपका बेसिक नेटवर्क डिज़ाइन ऑफ कंपनी है. कंपनी एक का नेटवर्क डिज़ाइन क्या है, कितने राउटर्स है, कितने सर्वर्स है, कहाँ कहाँ लगे हुए हैं, कितने स्विचेज हैं, सब. नेक्स्ट आपका कंटेंट क्या होगा, बेसिक नेटवर्क डिज़ाइन ऑफ कंपनी बी. दूसरी कंपनी है, कंपनी बी, उसका नेटवर्क डिज़ाइन यानी उसके राउटर, स्विचेस, सर्वर्स. तीसरा कंटेंट क्या होगा आपका, सर्वर यूज बाय बोथ कंपनी. सारे सर्वर की लिस्टिंग आपको देनी होगी, कितने सर्वर इस्तेमाल करी कंपनी, कौन कौन से सर्वर इस्तेमाल करी, उसका क्या क्या आईपी एड्रेस है. हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर यूज इन दिस प्रोजेक्ट. इस प्रोजेक्ट के अंदर कौन कौन सा हार्डवेयर, कौन कौन सा सॉफ्टवेयर आप इस्तेमाल कर रहे हो उसको आपको लिस्ट करना होगा. कोडिंग ऑफ कंपनी राउटर्स, जो भी आपने राउटर्स पर कोडिंग कॉन्फ़िगरेशन किया गया, सारे कॉन्फ़िगरेशन, सारे कोड्स आपको बताने पड़ेंगे. रीडिस्ट्रीब्यूशन कोड, अब दोनों कंपनी को, दोनों राउटर्स को, दोनों अलग अलग कंपनी है तो उसमें अलग अलग राउटर्स हैं, अलग अलग राउटर्स को आपस में कम्युनिकेट कराने के लिए जो आपने अलग से रीडिस्ट्रीब्यूशन का कोड डाला, वो कोड भी आपको देनी होगी. ठीक है, कि आपने कैसे उन दोनों अलग अलग प्रोटोकॉल को कम्युनिकेट कराया. कंप्लीट लैब सेटअप डायग्राम विथ वर्किंग कोड्स, पूरा का पूरा कंप्लीट लैब सेटअप डायग्राम विथ वर्किंग कोड्स. ठीक है, समझ रहे हो आप, कंप्लीट लैब सेटअप डायग्राम विथ वर्किंग कोड्स, पूरा एक ए बी दोनों को मिलाकर पूरा डायग्राम और साथ में पूरी वर्किंग कोड्स भी आपको एक्सप्लेन करनी होगी. ए लैब सेटअप टेक्नोलॉजी विथ अप्रोप्रिएट इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड बाय प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट. आपको एक पूरा लैब सेटअप टेक्नोलॉजी वाइज यानी स्टेप वाइज सब मेंटेन करके कैसे आपने किया, पहले क्या किया, उसके बाद क्या किया, ये स्टेप वाइज एक एल्गोरिथम फॉर्मेट में आपको शो करना होगा. ये आपके रिपोर्ट में कॉन्टेंट्स होंगे. ठीक है, जो हमारा नेक्स्ट प्रोजेक्ट है वो है एक्टिव एंड पैसिव एफ टी पी डिजाइन एंड सिक्योरिटी एनालिसिस.
इसके एब्स्ट्रैक्ट में आपको क्या लिखना है, द प्रोजेक्ट डज द डिटेल एनालिसिस ऑफ टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ एफटी प्रोटोकॉल, एक्टिव एंड पैसिव। आपको एफटी प्रोटोकॉल के अंदर जो एक्टिव एंड पैसिव उनके बारे में एनालाइज देना है, एनालाइज रिपोर्ट तैयार करना है, ठीक है। द डिजाइन ऑफ द प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल का डिजाइन के बारे में बताना है, विच इंक्लूड द टीसीपी कनेक्शन स्टेबिलिटी ऑफ द रेस्पेक्टिव पोर्ट्स आर वेरीफाइड यूजिंग लाइव प्रैक्टिकल एनालिसिस विथ वायरशार्क प्रोटोकॉल एनालाइजर। इसमें आपको वायरशार्क का हेल्प लेकर प्रोटोकॉल का एनालाइज करना। अब देखिए इसके लिए हमें सिस्को पैकेट ट्रेसर से काम नहीं चलेगा, इसमें हमें जरूरत पड़ेगी GNS3 का, ठीक है, GNS3 सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी और जिसके थ्रू हम पूरा एनालाइज करेंगे FTP के दोनों एक्टिव एंड पैसिव कनेक्शन को, और हम कैसे प्रैक्टिकल रूप में उसको एनालाइज करके बताएंगे कि एक्टिव कनेक्शन कैसे होता है, पैसिव कनेक्शन दोनों में क्या डिफरेंस है, कैसे एनालाइज करेंगे वायरशार्क के थ्रू। द डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी एंड अटैक्स टारगेटेड ऑन FTP बेस्ड एप्लीकेशन आर अंडरस्टूड। इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, अलग अलग तरह के जो सिक्योरिटी में वल्नरेबिलिटीज है, जो लूपहोल्स हैं, जो ड्रॉबैक्स है, वो अटैक्स के थ्रू क्या करेंगे हम लोग पहचानेंगे और समझेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे इस तरह पे एक्टिव पे कैसे अटैक होता है, पैसिव पे कैसे अटैक होता है, ये अटैक्स क्या होते हैं, कैसे इनको रोका जा सकता है, ठीक है। अब इसके में और क्या होगा, लास्ट में क्या होगा, लैब सेटअप टोपोलॉजी विद एप्रोप्रिएट इंस्ट्रक्शन प्रोवाइडेड बाय द प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट। लास्ट में क्या होगा, एक लैब सेटअप होगा पूरे टेपोलॉजी का कि आप लोग कौन कौन सर्वर क्या क्या ले रहे हो, ठीक है। उसमें प्रॉपर स्टेप वाइज आप मेंशन करोगे कि पहले हम ये करेंगे, फिर ये, ओके। उसके बाद आपका प्रैक्टिकल कोड कैसे आप उसको इंप्लीमेंट कर रहे हो, कौन सा कमांड चला रहे हो, कौन सा सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो, कैसे चला रहे हो, सब बताना पड़ेगा, ठीक है। तो आपके रिपोर्ट्स में इसमें क्या क्या आ जाएंगे, बेसिक FTP के डिज़ाइन, FTP सर्वर का डिज़ाइन आपको बताना पड़ेगा, FTP टाइप्स बताना पड़ेंगे, एक्टिव एंड पैसिव दोनों में डिफरेंस बताने पड़ेंगे, वायरशार्क एनालिसिस आपको बताना पड़ेगा एक्टिव का कर और एक बार पैसिव का करके बताना पड़ेगा आपको, FTP वल्नरेबिलिटीज बतानी पड़ेगी, कैसे FTP में क्या क्या लूपहोल्स, क्या क्या ड्रॉबैक्स होते हैं, FTP अटैक्स, FTP पे कैसे अटैक कर सकते हैं, यानी FTP सर्वर पे कैसे अटैक कर सकते हैं। इसके लिए आपको काइल लिनक्स का भी जरूरत पड़ेगी इसके अंदर, जो काइल लिनक्स के थ्रू हम लोग हाइड्रा के थ्रू अटैक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट होगा 7 पॉइंट, सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर रिक्वायरमेंट, कौन कौन सी सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी, कौन कौन से हार्डवेयर के, सॉफ्टवेयर मैंने बता चुका हूँ आपको, आपके पास क्या होना चाहिए, एक GNS3 सॉफ्टवेयर होना चाहिए, काइल लिनक्स होनी चाहिए, ठीक है, एक रेडहैट लिनक्स होगा और राउटर होगा आपके पास, विंडोज़ हो तो विंडोज़ भी ज़्यादा बेटर है, और सब आपस में कनेक्टेड होंगे। हार्डवेयर रिक्वायरमेंट आपके पास एक PC होनी चाहिए, दैट्स ऑल, ठीक है, जिसमें कम से कम 4 GB रैम हो और 8 GB रैम हो तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है, कोर i3 या कोर i5 प्रोसेसर हो ताकि GNS3 उसमें स्मूथली चल सके, आपका रेडहैट लिनक्स भी और काइल लिनक्स भी चल सके। 4 GB रैम में बहुत मुश्किल हो जाएगी, 8 GB रैम हो तो अच्छा है इस प्रोजेक्ट के लिए। लैब सेटअप फॉर लाइव कैप्चर विथ वायरशार्क, लैब सेटअप करना पड़ेगा लाइव कैप्चर विथ वायरशार्क, लैब सेटअप करके और डाटा ट्रांसफ़र करानी पड़ेगी, और जब डाटा ट्रांसफ़र हो रहा होगा उसी बीच में आपको बीच में क्या करनी पड़ेगी, पैकेट कैप्चरिंग करनी पड़ेगी, किसके थ्रू, वायरशार्क टूल के थ्रू। तो हमारा थर्ड है प्रोजेक्ट, वो है ARP स्पूफिंग एंड कैसे पॉइजनिंग अटैक डेमोन्स्ट्रेशन, ये थर्ड प्रोजेक्ट है हमारा। इस प्रोजेक्ट का स्कोप क्या है और काम क्या है, द प्रोजेक्ट एम्स टू डेमोन्स्ट्रेट द कंसेप्ट ऑफ ARP स्पूफिंग वेयर द ARP कैच ऑफ विंडोज XP इज पॉइंटेड विद द ARP असोस, ठीक है। अब देखिए क्या हो रहा है, इसमें हमारा ARP हम लोग क्या करते हैं, एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल, यानी एक स्विच होता है वो उसके अंदर पूरा क्या होता है, डिटेल होता है, हर IP का मैक एड्रेस के साथ कॉम्बिनेशन होता है, इसको स्पूफ करना यानी किसी का मैक एड्रेस हमें खुद पता करना, उसके लिए हमें विंडोज XP सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी, GNS3 की भी सॉफ्टवेयर जरूरत पड़ने वाली है हमें, ठीक है। इसमें हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिक्योरिटी अटैक्स के बारे में पढ़ेंगे और ख़ास करके अटैकर्स स्पूफिंग कैसे करते हैं, ARP रिप्लाई के लिए पैकेट कैसे सेंड करते हैं, और डेस्टिनेशन पर जब सेंड करते हैं तो अपना मैक एड्रेस कैसे डाल देते हैं पैकेट के अंदर, वो सब पढ़ेंगे। अब देखिए इसमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट क्या होगा, 3 PC, 3 कंप्यूटर चाहिए होगा आपको, Ubuntu, विंडोज XP एंड 7, अगर 3 PC हो, एक में Ubuntu, एक में विंडोज XP, एक में विंडोज 7, या फिर आप वर्चुअलाइजेशन के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास वर्चुअलाइजेशन है तो आपका एक PC से काम चल जाएगा, ऑप्शनल है। SKIP सॉफ्टवेयर का जरूरत पड़ेगा जो कि हम लोग कस्टम पैकेट जनरेट करने का काम आता है, और पाइथन प्रोग्राम के पाइथन का पैकेज इंस्टॉल होना चाहिए, ठीक है, दोनों फ्रीली डाउनलोड के लिए अवेलेबल है। अब देखिए स्विच और नेटवर्क केबल्स, स्विच की जरूरत आपको हार्डवेयर की तब पड़ेगी जब आप इसको बाहर करोगे, यानी ओरिजिनल स्विच लोगे, आप चाहो तो GNS3 में कर सकते हो, तो आपको उसी GNS3 में ही स्विच मिल जाएंगे, सारा काम उसी में हो जाएगा, ठीक है। नेटवर्क केबल्स आपको GNS3 के अंदर से मिल जाएंगे। रिपोर्ट कंटेंट्स, इस प्रोजेक्ट के अंदर क्या क्या कंटेंट होंगे, प्रोजेक्ट स्कोप होगा पहला, तो उसके बाद कि प्रोजेक्ट का स्कोप क्या क्या है, ठीक है।
दूसरे में होगा आपको हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर के बारे में बताना पड़ेगा, कौन कौन से हार्डवेयर कौन कौन से सॉफ्टवेयर आपने इस्तेमाल किए हैं। तीसरा होगा लैब टोपोलॉजी विथ आईपी नेटवर्क डिजाइन। चौथा होगा सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन। पाँचवा होगा स्टेप टू एक्सिक्यूट विथ कोड एंड स्क्रिप्ट, सारे कोड होंगे सारे स्क्रिप्ट होंगे, ठीक है। छठा होगा वेरीफिकेशन विथ स्क्रीन शॉट, आपको वेरीफाई करने के लिए एक प्रूफ के साथ देना होगा स्क्रीन शॉट में, ठीक है, कि आपने ये किया और ऐसा कैप्चर किया आपने, ठीक है। नेक्स्ट है ब्रूट फोर्स अटैक डिटेक्शन यूजिंग वायर शार्क। ब्रूट फोर्स अटैक करना है, ब्रूट फोर्स अटैक करते हुए उसका डिटेक्शन करना है किसके थ्रू, वायर शार्क के थ्रू। ब्रूट फोर्स अटैक करने के लिए हम लोग डिफरेंट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे, डिटेक्शन के लिए डिफरेंट क्या चीज़ इस्तेमाल करेंगे। ब्रूट फोर्स आप मेटा स्प्लैट से भी कर सकते हो, हाइड्रा से भी कर सकते हो, मेडियो से भी कर सकते हो, एन क्रैक से भी कर सकते हो, बहुत सारे टूल्स हैं जिसके थ्रू आप ब्रूट फोर्स अटैक कर सकते हो। लेकिन डिटेक्शन आप करने किससे करोगे, वायर शार्क से। तो हमारा प्रोजेक्ट का नाम है ब्रूट फोर्स अटैक डिटेक्शन यूजिंग वायर शार्क। प्रोजेक्ट का स्कोप पढ़ लो, प्रोजेक्ट का स्कोप क्या गया। ब्रूट फोर्स अटैक्स आर यूज फॉर डिटेक्टिंग लॉग इन क्रेडेंशियल्स यूजिंग रैंडम कॉम्बिनेशन ऑफ यूजर नेम एंड पासवर्ड्स। द प्रोजेक्ट डेमोस्ट्रेट ए टेक्निक बाई विच ब्रूट फोर्स अटैक्स ऑन एफटीपी सर्वर कैन बी डिटेक्टेड यूजिंग वायर शार्क एनालिसिस। हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट, उबुंटू और विंडोज़ दो, एक उबुंटू होगा एक विंडोज़ होगा, ठीक है। स्विच चाहिए आपको, वायर शार्क चाहिए, टूल चाहिए। अगर आप GNS3 और वर्चुअल बॉक्स इस्तेमाल कर रहे हो तो आप वर्चुअल बॉक्स के अंदर ही उबुंटू और विंडोज इंस्टॉल कर लोगे और GNS3 के अंदर स्विच और स्विच इस्तेमाल हो जाएगा, वायर शार्क टूल आपका ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर आ जाएगा, GNS3 के भी अंदर आता है तो वहीं पर हम कर लेंगे। नेक्स्ट चलते हैं रिपोर्ट कंटेंट्स। रिपोर्ट के अंदर क्या क्या कंटेंट होगा, प्रोजेक्ट स्कोप होगा, लैब कंपोनेंट्स होंगे, लैब सेटअप होगा, FTP एनालिसिस आफ्टर करेक्ट पासवर्ड, यानी अगर आप गलत पासवर्ड डालते हो तो उस पर क्या रिजल्ट आता है FTP का, उसका एनालिसिस करेंगे। वायर शार्क एनालिसिस करेंगे आप FTP विथ इनकरेक्ट पासवर्ड, यानी इनकरेक्ट पासवर्ड डालते हो तो फिर वायर शार्क में उसमें क्या क्या आउटपुट आता है उसको एनालाइज करेंगे, आउटपुट को रिजल्ट को एनालाइज करेंगे वायर शार्क के थ्रू पैकेट कैप्चरिंग करके। ब्रूट फोर्स डिटेक्ट कैसे करते हैं वो भी करेंगे हम लोग, यूजिंग वायर शार्क फिल्टर टू ब्रूट फोर्स डिटेक्शन। वायर शार्क के थ्रू हम लोग कैसे पता करते हैं कि ब्रूट फोर्स हो रहा है हमारे सिस्टम पे, उसके थ्रू भी कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा प्रोजेक्ट है क्लाउड नेटवर्क डिजाइन प्रपोजल। क्लाउड नेटवर्क डिजाइन प्रपोजल पहला होगा, प्रोजेक्ट स्कोप का हम लोग डिस्कस करेंगे। डिजाइन ए क्लाउड नेटवर्क, आपको एक क्लाउड नेटवर्क डिजाइन करना है, प्रपोजल फॉर ए सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन विथ 100 यूजर्स, एक छोटी सी सॉफ्टवेयर कंपनी के लिए जिसके अंदर 100 यूजर्स हैं। प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट क्या होगा, पहला द ऑर्गेनाइजेशन शुड हैव ए वेबसाइट सेटअप ऑन द क्लाउड, यानी और उस ऑर्गेनाइजेशन का क्या होगा, एक वेबसाइट होस्ट होना चाहिए क्लाउड के ऊपर, ठीक है। तो आप AWS इस्तेमाल कर सकते हो, किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, माइक्रोसॉफ्ट Azure का इस्तेमाल कर सकते हो आप, और उसको इस्तेमाल करके अपने एक वेबसाइट होस्ट करनी पड़े क्लाउड पे। ऑल यूजर्स शुड हैव ईमेल अकाउंट्स अंडर द ऑर्गेनाइजेशन नेम सेटअप ऑन द क्लाउड। अब जितने भी यूजर्स हैं सबका एक ईमेल आईडी होगा, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन के नाम से, और वो सब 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 क्लाउड पे होगा, सेटअप होगा। डाटा स्टोरेज रिपोजिटरी शुड बी अवेलेबल फॉर ऑल यूजर्स ऑन द क्लाउड। जैसे हम लोग डाटा स्टोर करते हैं उसके लिए रिपोजिटरी जो होगा वो भी अवेलेबल होगा सारे यूजर्स के लिए, वो भी सब क्लाउड पे ही होगा। एंड एप्लीकेशन सर्वर शुड बी अवेलेबल विच विल बी डेडिकेटेड सिस्टम ऑन द क्लाउड। एक एप्लीकेशन सर्वर भी होगा इस कंपनीज के लिए, सब कुछ क्लाउड पर होगा। द ऑर्गेनाइजेशन शुड हैव अ लैन विद एप्रोप्रिएट कंपोनेंट्स लाइक राउटर्स एंड स्विचेस। इसमें लैन की भी जरूरत पड़ेगी, उसका काम हम लोग GNS3 के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप रियल करना चाहो तो ये बहुत रियल टाइम प्रोजेक्ट है, रियल में करना चाहो तो आपके लिए फिजिकली अलग से राउटर स्विच की जरूरत पड़ेगी। लास्ट आपको इंटरनेट एक्सेस ऑफ ऑल यूजर्स, जितने भी यूजर्स हैं आपके लैन में, नेटवर्क लोकल एरिया नेटवर्क में, यानी कंपनी के अंदर 100 के 100 यूजर्स हैं उनके सबके लिए क्या, इंटरनेट का एक्सेस। अब रिसर्च रिपोर्ट में क्या क्या डालोगे, पहला टेबल ऑफ कंटेंट्स में, पहला टेबल ऑफ कंटेंट्स हो जाएगा उसमें, मतलब आपने क्या क्या लिया है। दूसरा प्रोजेक्ट स्कोप, प्रोजेक्ट का स्कोप क्या है। तीसरा प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट्स, इस प्रोजेक्ट में किस किस चीज़ की जरूरत पड़ेगी। चौथा होगा आपका प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट एनालिसिस एंड सोल्यूशन, क्या क्या प्रोजेक्ट के लिए रिक्वायर्ड है, ठीक है, उसका पूरा एनालिसिस करेंगे और फिर उसके लिए क्या क्या सोल्यूशन ताकि कम बजट में हमारा हो सके। पांचवा है हमारा IP नेटवर्क डिजाइन फॉर लैन यूजर्स, जो लैन में हमारे यूजर्स उनके लिए कैसे डिजाइन करेंगे IP एड्रेस ताकि उनको इंटरनेट मिल सके। नेटवर्क टोपोलॉजी डायग्राम, पूरा नेटवर्क का स्ट्रक्चर, कहाँ क्लाउड में कहाँ डाटा रखा हुआ, कैसे वो राउटर से कनेक्शन है, कैसे वो सर्वर से कनेक्टेड है, कैसे वो क्लाइंट से कनेक्टेड है, इनकी पूरी कनेक्टिविटी का एक टोपोलॉजी डायग्राम बनाएंगे। प्रोडक्ट लिस्ट एंड रेफरेंसेस, ठीक है, प्रोडक्ट लिस्ट एंड रेफरेंसेस। तो इस प्रोजेक्ट में अभी तक हम लोग यहीं तक करेंगे, ठीक है, बाद में आगे का प्रोजेक्ट के बारे में मैं बताऊंगा। लेकिन मैं आगे के प्रोजेक्ट के बारे में बताऊंगा, उससे पहले मैं एक प्रोजेक्ट इनमें से कोई एक लॉन्च करूंगा। तो हो सकता है मे बी मैं ये पहला प्रोजेक्ट कल या परसों
ये पहला प्रोजेक्ट लॉन्च कर दो नेटवर्क डिप्लॉयमेंट के ऊपर, नेटवर्क डिप्लॉयमेंट के ऊपर। तो आप लोग बने रहिए यूट्यूब चैनल पे और देखते रहिए, 100 प्रोजेक्ट्स आएंगे। ये चार चार पांच पांच का प्रोजेक्ट मैं डालता जाऊंगा, बताता जाऊंगा, उसके सारे कंटेंट क्या क्या होंगे, सारे ब्रीफ बताता जाऊंगा, साथ में क्या क्या करना है, क्या क्या सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट, हार्डवेयर रिक्वायरमेंट, ठीक है, उसको कैसे लिस्ट तैयार करना है, आपको कंटेंट तैयार करने हैं। उसके बाद एक एक प्रोजेक्ट मैं करता भी जाऊँगा, यानी पाँच बताया तो पाँच में से एक प्रोजेक्ट करूँगा, फिर लास्ट का पाँच बताया, इसके बाद जो पाँच बताऊँगा उसमें से एक प्रोजेक्ट या दो प्रोजेक्ट कर दूँगा मैं। ज़रूरी नहीं कि मैं सारा प्रोजेक्ट यहाँ पर करूँ, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे मैं कोशिश करूँगा सारा प्रोजेक्ट कर दूँ, कम से कम 20 प्रोजेक्ट तो करूँगा मैं, ठीक है। तो चलिए बने रहिए, और फर्स्ट टाइम आप अगर आप मेरे चैनल पर आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग।